अगर आप एक नींबू को अगले 20 सेकंड तक गैस पर रख के उसको हल्का सा जलाते हो, बंद करते हो, और 20 सेकंड के बाद उसके बाद नींबू का बीच में से काट के उसका रस निकाल के उसमें शहद और काला नमक लगाकर उसको मिक्स करके अच्छे से उसको जीभ से लेकर चाटते हो, तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम जो भी बलगम है सारा बाहर निकाल देगा। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है, घरेलू नुस्खा। आप इसे करके देखिए, आपकी कोई भी खांसी जुकाम होगा तुरंत ठीक कर देगा कुछ ही दिनों में। और उन दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए जो काफी खांसी से परेशान है, खांसी जुकाम बलगम से जान गिरी है अगले 3 हफ्ते, सप्ताह, महीनों से, तो उनके साथ जरूर शेयर कीजिए।